हेलो एंड वेलकम दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग्स। तो आज हम बनाने जा रहे हैं मैगी। ये आप देख सकते हैं गैस पे मैगी बन रही है। और इसमें मैगी में मैंने डाला हुआ है ये मैगी 2 पैकेट। और इसमें डली हुई है गोभी। ये आप देख सकते हैं ये भुने हुए मूंगफली के दाने जो कि मैंने फ्राई किए हैं, ये डले हुए हैं। टमाटर, प्याज, हरी मिर्च और चाट मसाला, सारे मसालों को मिला के इसमें कर दिया मिक्स। तो आप ये देख सकते हैं टेक्सचर बहुत ही अच्छा बना हुआ है मैगी का। ये आप देख सकते हैं ये थोड़ा फ्राइड कर दिया, ये तड़का लगा दिया प्याज, लाल में हरी मिर्च का। ये देखिए लुकिंग वेरी गुड। तो चलिए खा के बताते हैं कैसी बनेगी हमारी मैगी।